बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। बहरिया टाउन कराची में शदीद बारिश है। आज सुबह से बारिश है। मैं अभी रिकॉर्ड कर रहा हूँ। कुछ व्यूज़ मैंने जिना एवेन्यू पर जाके अभी रिकॉर्ड करने हैं। तो ये सूरत हाल है बहरिया अपार्टमेंट्स का। आउटसाइड मैं आपको व्यू दिखा रहा हूँ, ये आप देख सकते हैं। अच्छा, जब भी बारिश होती है बहरिया में लोग बच्चे निकल आते हैं बाहर, और फिर अमूमन जो कराची से आने वाले लोग हैं बहरिया में वो नहीं आ पाते, क्योंकि जो फिर दरमियान का फासला है वो बड़ा ख़तरनाक और ख़राब हो जाता है शदीद बारिशों के बाद। तो ये इस वक्त का सिनेरियो है। ये जी बहरिया अपार्टमेंट्स का विंडो से व्यू है। ये आप देखें, मैं आपको ये ज़रा दिखा सकूं। अगर तेज़ बारिश और सुबह से जारी है, ऐसा नहीं है कि अभी हो रही है। ये देखें, और गरज चमक के साथ है। महकमा मौसमियात ने अगले एक रोज़ यानी आज का दिन और कल का दिन बारिश की पेशन गोई कर रखी है। तो ये है कंपाउंड, ये अपार्टमेंट है। मैं इसी वीडियो में बता देता हूँ कि एक हमारे पास 3rd फ्लोर का अपार्टमेंट अवेलेबल है 86 लाख में, और कॉर्नर का अपार्टमेंट है हमारे पास 92 लाख में, जबकि टावर 13 का रोड 1 फेसिंग अपार्टमेंट आपको मिलेगा 89 लाख रुपीज़ में। ये आप देखें, बच्चे खेल रहे हैं। बहुत ज़बरदस्त माहौल है जो कि आपको नज़र आ रहा है। ये आप देखें जी, छोटे बच्चे हैं। बारिश का एंजॉय बहरिया टाउन में है हमारे ख्याल में। तो इससे बेहतर कोई जगह है तो आप कमेंट कीजिए। हमें कोई नज़र नहीं आई। कराची में बहुत सारी सोसाइटीज़ हमने देखी हैं, घूमे हैं। ये देखें जी, आप छोटे बच्चे जो हैं वो आ जाते हैं, निकल आते हैं। और ये जो पानी है, सुबह की जितनी बारिश हुई है, ये मेरा ख्याल है कोई आप कह लीजिए 4 फुट तक पानी जमा हो जाना चाहिए था, लेकिन पानी जमा नहीं हुआ। अब चलते हैं दूसरी हम कोशिश करेंगे जिना एवेन्यू वाली साइड भी आपको दिखाएं, और फिर आपको जो इधर काइट विला वाली साइड अब थोड़ा सा वो व्यू भी कराएं। लेकिन बारिश तेज़ और हो गई है। ये आप देखें, ये आप देखें। अब यहाँ से दूसरी साइड पे चलते हैं। सो फाइनली जी, हमने कहा है कि बारिश आपको बाहर जाके तो दिखानी है, तो क्यों लेट करें, अभी चलते हैं। तो बारिश का सिलसिला जारी है जी। ये आप ज़रा व्यू देखें। अब ये व्यू जो है ना वो प्राइसलेस है। बहरिया टाउन कराची की ये लोकेशन है अपार्टमेंट्स वाली, और ये देखें क्या खूबसूरत व्यूज़ आपको देखने को मिलते हैं बारिश में। बहरिया टाउन का वैसे कोई मुकाबला नहीं है, और अगर बारिश हो रही है फिर तो काबिल तारीफ़। ये देखें जी, मिला जुला रुझान है। चूँकि अभी भरपूर गर्मी नहीं आई थी तो लोगों को अभी सर्दी भी लग रही है। दर्जा हरारत है इस वक्त 18 सेंटीग्रेड, और ये है बहरिया अपार्टमेंट्स।